तो दोस्तों आज सुबह सुबह जब यह भाई साहब चाय पीने के लिए कप लेने जाते हैं तो देखते हैं कि उनका कप तो अलमारी से नीचे फूटा पड़ा हुआ है। तो फिर यह भाई साहब उदास हो जाते हैं और बोलते हैं कि अब मैं चाय कैसे पीऊंगा। तभी उनके दिमाग में एक आइडिया आता है कि क्यों ना बम्बू की लकड़ी से ही कप को बना दिया जाए। और फिर यह कप को बनाने लगते हैं और लास्ट में कप देखकर तो आप भी चौंक जाओगे, क्योंकि आपने भी कभी बम्बू का ऐसा कप नहीं देखा होगा। लेकिन उसे देखने से पहले दुनिया में सबसे प्यारे पापा होते हैं। पापा से प्यारा तो कोई भी नहीं होता। तो आज उन प्यारे पापा जी के लिए एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बनता है। और कमेंट में बताओ कि 10 + 10 कितना होता है। तो दोस्तों लास्ट में तो ये बहुत ही सुंदर कप को बना देते हैं।